टैक्सील.com के यूट्यूब चैनल पर मैं सीए सतबीर सिंह आपका स्वागत करता हूं। सरकार ने वैक्यूम क्लीनर्स पर जीएसटी के रेट को रिड्यूस कर दिया है। इसके लिए सरकार ने नोटिफिकेशंस इशू किए हैं जो कि 27 जुलाई 2018 से इफेक्टिव हो गए हैं। इसके लिए आप CGST एक्ट के नोटिफिकेशन नंबर 18/2018 सेंट्रल टैक्स रेट को रेफ़र कर सकते हैं और IGST एक्ट के नोटिफिकेशन नंबर 19/2018 इंटीग्रेटेड टैक्स रेट को रेफ़र कर सकते हैं, जिनका लिंक है GST न्यूज़ की वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। इसके लिए आप नोटिफिकेशन नंबर 19/2018 इंटीग्रेटेड टैक्स रेट को भी रेफ़र कर सकते हैं, जहाँ पे कि शेड्यूल नंबर 3 में अमेंडमेंट की गई है। यह शेड्यूल नंबर 3 यानी कि 18% IGST के रेट, यहाँ पे जो सीरियल नंबर दिया गया है 376A, उसके बाद नए सीरियल नंबर को इंसर्ट किया गया है यानी कि 376AB, HSN कोड 8508 वैक्यूम क्लीनर्स। इस प्रकार अब आपको वैक्यूम क्लीनर्स के ऊपर 18% IGST देना होगा या फिर 9% CGST और 9% SGST। इससे पहले सरकार ने नोटिफिकेशन नंबर 1/2017 इंटीग्रेटेड टैक्स रेट इशू किया है, जिसमें कि शेड्यूल 4 दिया गया था यानी कि 28% GST के रेट यहाँ पे स्पेसिफाई किए गए थे। यहाँ पे सीरियल नंबर दिया गया था 140, जिसे कि आप अपनी स्क्रीन पर रेफ़र कर सकते हैं। HSN कोड 8508 यानी कि वैक्यूम क्लीनर्स के लिए 28% IGST के रेट दिए गए थे यानी कि 14% CGST एंड 14% SGST के रेट, लेकिन अब इस एंट्री को ओमिट कर दिया गया है। अब सरकार ने जो नोटिफिकेशन नंबर 19/2018 इशू किया है उसमें शेड्यूल 4 यानी कि 28% में अमेंडमेंट की गई है, यानी कि जो सीरियल नंबर 140 है नोटिफिकेशन नंबर 1/2017 का, उसे ओमिट कर दिया गया है यानी कि डिलीट कर दिया गया है। आज की GST की न्यूज़ आपको कैसी लगी, इसके बारे में हमें बताएं। लाइक करें और शेयर करें। जितना अधिक आप लाइक करते हैं और शेयर करते हैं उतनी ही अधिक हमें प्रेरणा मिलती है कि हम और भी अधिक अच्छी GST की न्यूज़ आप तक पहुंचा पाएँ। यदि आप GST से रिलेटेड रेगुलर अपडेट्स अपनी ईमेल आईडी पर मंगवाना चाहते हैं तो आप हमारे न्यूज़लेटर को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसका लिंक इस GST न्यूज़ की वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। यदि आप हमारे प्रीवियस GST न्यूज़ को सुनना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट को रेफ़र कर सकते हैं।